भारत सरकार 4 वर्षर कम बयसर शिशु मानक पई किछि निर्दिष्ट कफ सिरप उपरे निषेधादेश जारी करिसेंती। पुणी कहि रखुछु भारत सरकार एबे ए निषेधादेश जारी करिसेंती किछि निर्दिष्ट कफ सिरप उपरे ए निष्पत्ति सुरक्षा एवं स्वास्थ्य विभाग रा परामर्श पर निया जायछि। विशेष करी क्लोरोफेनिरामिन मैलेट एवं फेनाइलफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड थिबा फिक्स्ड डोज कॉम्बिनेशन कफ सिरप गुड़ी को बिक्री उत्पादन एवं बंटन उपरे कटकणा लगे दिया जायछि। निषेधादेश ड्रग्स टेक्निकल एडवाइजरी बोर्ड एवं विशेषज्ञ कमिटी सुपारिश आधार में निया जायछि। डाक्तर एवं औषध विक्रेता मानकु एवं कठोर नियम पालन करने को पड़िबो। अभिभावक मानकु परामर्श दिया जायछि जे 4 वर्षर कम बयसर शिशु को कौनसी औषध देवा पूर्व शिशु विशेषज्ञ परामर्श आपण माने निश्चय नियंतु। भारत सरकार एबे 4 वर्षर कम बयसर शिशु मानक पई किछि निर्दिष्ट कफ सिरप उपरे निषेधादेश जारी करछन। दर्शक बंधु निष्पत्ति सुरक्षा एवं स्वास्थ्य विभाग परामर्श पर निया जायछि। बड़ निष्पत्ति विशेष करी क्लोरोफेनिरामिन मैलेट एवं फेनाइलफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड थिबा फिक्स्ड डोज कॉम्बिनेशन कफ सिरप गुड़ी को बिक्री उत्पादन एवं बंटन उपरे कटकणा लगे दिया जायछि। निषेधादेश ड्रग्स टेक्निकल एडवाइजरी बोर्ड एवं विशेषज्ञ कमिटी सुपारिश आधार निया जायछि। डाक्तर एवं औषध विक्रेता मानकु एबे कठोर नियम को पालन करिवा पई पड़िबो एवं अभिभावक मानक पई परामर्श जदि आपन घरे 4 वर्षर कम बयसर शिशु अछंती आपण कोनोसी प्रकार औषध तांको दउछंती तो दवा पूर्व सावधान ता पूर्व शिशु विशेषज्ञ परामर्श जरूरी। डॉक्टर सुनील अग्रवाल आम सहित जोड़ी होछन। डॉक्टर अग्रवाल स्वागत आपन को। ये जानिया पई चाहबो जो निर्दिष्ट कफ सिरप उपरे निषेधादेश जारी करा जायछि एवं ये गोटे बड़ निष्पत्ति जहाँ सामना को आसुछि क्लोरोफेनिरामिन मैलेट एवं फिनाइलफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड आर फिक्स्ड डोज कॉम्बिनेशन कफ सिरप गुड़िकर बिक्री उत्पादन और बंटन पर कटकणा टिके भाव जाना चाहबू कौन आ पछर आधार कौन ये फिक्स्ड डोज जो कफ सिरप कॉम्बिनेशन अच्छी ये कहीं क्षतिकारक पिला मानक पाए। देखो वर्तमान जो डीसीजीआई है आउ ड्रग कंट्रोलर ऑफ इंडिया वर्तमान जो माने परिस्थिति नुआ करी निया गला आम ऑल इंडिया पाई जे आज पर्यंत फार्मा इंडस्ट्री वर्तमान यही दुटा कॉम्बिनेशन रो बहुत गुड़ाए कंपनी अच्छा जो मैंने वर्ष वर्ष धरी यहाँ चली गोटे है क्लोरोफेनिरामिन मालिएट सीपीएम आ गोटे है फिनाइलफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड। तो एथिरे कौन होता जो फिक्स्ड डोज कॉम्बिनेशन एफडीसी जोटा आम कहू यूजुअली तार 4 वर्ष उपरे अप्रूवाल अच्छे। तो छोट पिला मानक क्षेत्र में जदि एटा बेसी दिया जाए ताले बेले बेले कौन हुए एटा बहुत निद करे आउ तार साइड इफेक्ट हिसाब रे बेले बेले पिला मानकु अति चिड़चिड़ापन सेटा करा जाए माने ही जाए। तेणु पिला मानक क्षेत्र में जेकोसी औषध आम दवा पूर्व निश्चय डाक्तर परामर्श नवा दरकार। बेले बेले आम देखुचे जे पितामाता माने डायरेक्ट जाकि ओटीसी ओवर द काउंटर से माने औषध नहीं आसुचंती निजे निजे दउचंती जोटा कि संपूर्ण भूल। जेतेबेले छोट पिला को आम जेकोसी औषध दउचे धरंतु आपणकर लेस देन 1 ईयर तले एंटीहिस्टामिनिक औषध गुड़ाक आम दबा कथा नुह। तापरे जेतिकी मेडिसिन अच्छी आपणकर सीपीएम और फिनाइलफ्रिन जो कॉम्बिनेशन अच्छी जोटा कि आपण आजिका डेट रे ऑल इंडिया मार्केट रे जोटा अच्छी जे आपणकर 1 ml रे 1 mg सेटा चलिबो किंतु जोटा 2 mg अच्छी जोटा का सीपीएम रे 2 mg पर 5 ml आउ 2 mg पर 1 ml यही कॉम्बिनेशन ताकू आपणकर आमर डीसीजीआई आउ ड्रग कंट्रोल ऑफ इंडिया वर्तमान पई मना करिछि। तेणु मु सबु पितामाता मानकु कहिबी जेकोसी औषध दवा पूर्व डॉक्टर परामर्श नियंतु। पर्टिकुलाली निज मनकु मन नहीं कि कफ सिरप पिला को दियंतु नहीं सेटा आपणक निज अनुसार देले पिलार क्षति हेई पारे आउ एया हेई पारे आपणकर एटा भल काम न करिकि आउ किछि साइड इफेक्ट बाहर करि पारे। तेणु एथि पई कहिबी 4 वर्ष उपरे एई कॉम्बिनेशन टा आमे आराम से देई परिबा किंतु जेतेबेले 4 वर्ष तळ पिलांकु देउचे ताले हमर जदि 1 mg कॉम्बिनेशन माने एई जो कॉम्बिनेशन रे 2 mg थिबो सेटा पई हमकु कटकणा करा जायछि। तेणु समस्त को मु कहि रखिबी एई जो कॉम्बिनेशन थिला आउ अछि 4 वर्ष ऊपर आपण पिला को देई परिबे किंतु 4 वर्ष तळ पिला को जेतेबेले दबा को चाहुचंती ताले 2-3 थर भाबंतु जे काहे के एटा बैन करा गला निश्चय आरा किछि नै आ गोटे कथा भी आपण छोट के जानिया पई चाहबो। साधारणतः हम देश रे कोन होय कि स्वास्थ्य विशेषज्ञ परामर्श बिना
साधारणतः कौन केमिस्ट ड्रगिस्ट को पाखक जाई लोक मैंने मागी दियंती पिलाटीर एमती काश होउची आपण दे दियंतु कौन अच्छी एवं केमिस्ट जेहेतु तांका पाखरे अच्छी से दे दियंती जे एटा तो समस्त नौचंती आपण माने व्यवहार करंतु बा किछि सचेतन नाहंती किछि जानि सुनि भी दे दियंती ए परिप्रेक्षी रे लोक माने केमती जानिबे जो आमे आमे तार तो केमिकल कंपोजिशन कहि देले लोक माने बुझिबेनी जानि भी पारिबेनी तो लोक माने केमती जानिबे जे को पर्टिकुलर कफ सिरप को वर्तमान तापर निषेधादेश अच्छी ताकु नै से सचेतन हेबे এটা ମୁଁ କହି ରଖିବି ଯେ ଏଇ ଯୋଉ ନିଷ୍ପତ୍ତି ନିଆଗଲା ଏଟା ଗୋଟେ ଓଲ୍ଡ ନିଷ୍ପତ୍ତିର ପୁନରୁଦ୍ଧାର କରାଯାଇଛି ଗତ ବର୍ଷ ଯେତେବେଳେ 2024ର ମଝି ଭାଗ ଅଗଷ୍ଟ ସେପ୍ଟେମ୍ବର ବେଳେ ଏଇ ନିଷ୍ପତ୍ତିଟା ନିଆଯାଇଥିଲା ସେତେବେଳେ କଣ କରାଯାଇଥିଲା ସବୁ କମ୍ପାନୀ ଯେତିକି ଇଣ୍ଡିଆନ୍ କମ୍ପାନୀ ଅଛନ୍ତି ଯୋଉମାନଙ୍କର ଏଇ ଫିକ୍ସ ଡୋଜ୍ କମ୍ବିନେସନଟା ବ୍ୟାନ୍ କରାଯାଇଛି ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ କହିବି ବର୍ତ୍ତମାନ 2, 3, 4ଟା କମ୍ପାନୀ ଛାଡ଼ିଦେଲେ ଅଲମୋଷ୍ଟ ସବୁ କମ୍ପାନୀ ଏଇ ଫିକ୍ସ ଡୋଜ୍ କମ୍ବିନେସନର ଔଷଧ ତିଆରି କରିବା ବନ୍ଦ କରିଦେଇଛନ୍ତି ହେଇପାରେ ଆଜିର ଏ କଟକଣା ଆଉ ଟିକେ ଯଦି ଜୋରଦାର ହବ ସେଇ ଯୋଉ 4-5ଟା କମ୍ପାନୀ ବି ଅଛନ୍ତି ଯୋଉମାନଙ୍କର ଏଇ ଫିକ୍ସ ଡୋଜ୍ କମ୍ବିନେସନ ଅଛି ତାକୁ ମଧ୍ୟ ତିଆରି କରିବା ବନ୍ଦ କରିଦେବେ କାହିଁକି ନା ଆମର ଆପଣ ଯେମିତି କହିଲେ ଓଭର ଦ କାଉଣ୍ଟର ନେଇକିନା ପିଲା ନା କହିକିନା ଲୋକମାନେ ଔଷଧ ଆଣିକି ନିଜେ ନିଜେ ଦିଅନ୍ତି ସେଟା ଚାଲିଥିବ ତେଣୁ ଯେତେବେଳେ ପ୍ରଡକ୍ସନ ହିଁ ବନ୍ଦ ହେଇଯିବ ସେତେବେଳେ ଏଇ ଯୋଉ ଅସୁବିଧାଟା ଆମେ ଭାବୁଛେ ସେଇଟା ଆଉ ହବ ନାହିଁ अच्छा किंतु ए इंटरिम पीरियड पाई कारण बहुत स्टॉक भी थिबो इंटरिम पीरियड ପାଇଁ ମୁଁ କହିବି ସେଥିରେ ଗୋଟିଏ ମେସେଜ ଆମେ ଲୋକଙ୍କୁ ଦବା ଯେ ଆପଣ ଯେକୌଣସି ଔଷଧ ଛୋଟ ପିଲାଙ୍କୁ particularly 4 ବର୍ଷ ତଳ ପିଲାଙ୍କୁ ଯେତେବେଳେ ଦଉଛନ୍ତି ଟିକେ ସଜାଗ ହୁଅନ୍ତୁ ଆପଣ ଯେହେତୁ ଅଡିଓ ଭିଜୁଆଲ ମିଡିଆ ମାନେ ଟିଭିରେ କହୁଛନ୍ତି ଲୋକମାନେ ବହୁତ ସଚେତନ ହେଇଗଲେଣି କୋଭିଡ ପରେ ନିଜ ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟ particularly ଛୋଟ ଛୋଟ ପିଲାମାନଙ୍କ ପାଇଁ ସେମାନଙ୍କ କ୍ଷେତ୍ରରେ ବହୁତ ପରିବର୍ତ୍ତନ ଆସିଛି ତେଣୁ ମୁଁ ପ୍ୟାରେଣ୍ଟ ମାନଙ୍କୁ କହିବି ପାନିକ ହେବେ ନାହିଁ ଯେକୌଣସି ଔଷଧ ଦେବା ଆଗରୁ ଖାଲି ଏଇ କମ୍ବିନେସନ ନୁହେଁ ସବୁ କିଛି ଦେବା ଆଗରୁ ନିଶ୍ଚୟ ଡାକ୍ତରଙ୍କ ପରାମର୍ଶ ନିଅନ୍ତୁ ସେ ପେଡିଆଟ୍ରିକ ଡାକ୍ତର ନ ହେଇପାରନ୍ତି କିନ୍ତୁ ନିକଟସ୍ଥ ଡାକ୍ତରଙ୍କ ପରାମର୍ଶ ନେଲେ ଡେଫିନେଟଲି ଏଭଳିଆ କଥା ଆଉ ଆମେ ପିଲାଙ୍କୁ ଫୁଲ ଔଷଧ ଦେବାରୁ ବିରତ ରହିବା बहुत धन्यवाद डॉक्टर अग्रवाल आपनकर समय पाए विस्तृत भाव आम सहित आलोचना करबारु ये निर्दिष्ट जो कब्सी बाबद आम आलोचना करुचे दर्शक बंधु भारत सरकार 4 वर्ष कम पिलामानक पई शिशु मानक पई निर्दिष्ट ए कफ सिरप उपरे एबे निषेधादेश जारी करछन्ती पुनि थर तार कॉम्बिनेशन आपनको आमे कहि रखुछु क्लोरोफेनिरामिन मैलेट एवं फेनाइलफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड ये आर जो फिक्स्ड डोज कॉम्बिनेशन कफ सिरप गुड़िक आसुची तार बिक्री उत्पादन आ बंटन या उपरे कटकणा ए भारत सरकार लगे दैछन्ती छोट छुआंक पई ये प्रयोज्य नुहे एवं आपण माने छोट छुआंक जदि कोनोसी प्रकार ये मेडिसिन दउछन ना केवल कफ सिरप बरं जे कोनोसी मेडिसिन दउछन ता पूर्वरु शिशु स्वास्थ्य विशेषज्ञ मानकर आपण माने परामर्श निश्चय नियंतु।